अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद करता हूँ सब खैर खैरियत से होंगे, अपना काम बड़े बेहतरीन तरीके के साथ कर रहे होंगे। एक और मजेदार और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ आपका भाई आपके सामने हाजिर है। तो आज के इस वीडियो में हम जिस टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं, इट्स रियली अमेजिंग। आज हम बेसिकली आपके साथ जो है वो बाइक एक्सीडेंटल अटॉर्नी के बारे में बात करने वाले हैं। किस तरीके के साथ आप जो है एक मोटरसाइकिल के एक्सीडेंट वो लॉयर को किस तरीके के साथ जो है आप चूज कर सकते हैं। चलते हैं मेन स्क्रीन की तरफ, शुरू करते हैं आज का टॉपिक। मगर उससे पहले तमाम दोस्तों से इल्तिमास है कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि इस तरह के मजीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप तक पहुंचते रहे। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर। तो लीजिए दोस्तों, आ चुके हैं हम अपने कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे फाइंडिंग द बेस्ट मोटरसाइकिल एक्सीडेंट लॉयर, यू विल फाइंड अ लॉट ऑफ द ऑप्शंस इन योर टाउन for the all sorts of the personal injury attorney. Ads are the everything you may get over warming by the number of the options. Where are the some of the key concerns when talking to the accident attorney to make sure that you will get the right one for needs. वो यही कह रहे हैं कि आप जो है इसमें देखेंगे कौन सी जो है चीजें और पर्सनल इंजरी के अंदर आपके लिए बेस्ट साबित होंगी। एक अटर्नी को हायर करते वक्त किन किन चीजों का ख्याल रखना चाहिए, वो तमाम चीजें अभी हम डिस्कस करेंगे नीचे। सबसे पहले गेट अ रेफरल। सबसे पहले आप जो है वो अटर्नी जो आप हायर कर रहे हैं उसके रेफरल्स के बारे में देखें कि उसको आपने जो है आपके रेफरेंस में कोई बंदा ऐसा है जो किसी अटर्नी को जानता हो ताकि आपको उसके बारे में बेस्ट नॉलेज मिल सके। स्टार्ट विद इन द नेटवर्क। If you writes you like know other who writes and have been have in an accident, तो मतलब आप उन तमाम लोगों से भी रब्ता कर सकते हैं जो आपके जानने वालों में से एक्सीडेंट से के इस प्रोसेस के अंदर से गुजर चुके हों। तो उससे भी आप रब्ता कर सकते हैं। आस्क अबाउट द मोटरसाइकिल एक्सीडेंट्स एक्सपीरियंसेस, तो उनको आप जो है इन मोटरसाइकिल एक्सीडेंट के एक्सपीरियंस के बारे में पूछ सकते हैं। अबाउट द मोटरसाइकिल एक्सीडेंट एक्सपीरियंस, आप उनसे जो है पर्सनल अटॉर्नी कम इन द वराइटी ऑफ द फ्लोज। So don't assume that the auto accident attorney has the experience in that need of the victim in the motorcycle accidents. So you accidents got someone who deals with the motorcycle accidents every day. आप एक ऐसे लॉयर को हायर करें जो इन मामलात के अंदर डेली बेसिस के ऊपर गुजर रहा हो, ना कि उस बंदे के ऊपर जो फर्स्ट टाइम काम कर रहा हो इसके ऊपर। रिव्यू देयर ट्रैक रिकॉर्ड्स, आप उनके ट्रैक रिकॉर्ड्स को भी अच्छे तरीके से वैल्यूएट करें कि वो उस बंदे के पास एक्सपीरियंस कितना है और सक्सेस रेट कितना है, उसने जितने भी केसेस लड़े हैं तो उसके अंदर वो कितने परसेंट तक वो जो है जो है वो कामयाब हुआ है। वो बहुत मैटर कर रही होती है। इसी तरह देखा जाए तो व्हेन वर्क्स ऑन द कैटेगरीज फीस, आप उनके जो है फीसिस के ऊपर भी देखेंगे जो फीस जो है वो किस जो फीस वो आपको चार्ज करने जा रहे हैं क्या वो उसको जस्टिफाइड भी करते हैं कि नहीं। इन तमाम चीज़ों को भी आपने अपने माइंड के अंदर रखना है। दैट्स इट फॉर टुडे। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। मजीद ऐसी वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि इस तरह की मजीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।